दादी ने मम्मी को कुछ ऐसा बोल दिया कि हम लोगों की हंसी नहीं रुकी। एक्चुअली में दादी और मम्मी पूरा दिन एक दूसरे में कमी निकालने में रहती हैं, पर पापा दोनों लोगों को शांत कर देते थे। लेकिन आज पापा घर पे थे नहीं और दादी अपने फुल जोन में थी। पहले तो वो फोन देखती रही, फिर आकर ये नहीं किया वो नहीं किया, कहीं मेरी क्लास लगा रहे कहीं भाई की, कभी मम्मी से जाकर बोल रही कि ये बर्तन नहीं यहाँ से उठाए, झाड़ू नहीं लगाया। फिर थोड़ी देर बाद मम्मी खाना ले आई और दादी से बोला खाना खा लो पहले, इतना बोलने के लिए ताकत की जरूरत पड़ती है। दादी बोलती है हाँ हाँ मुझे मत सिखाओ, वहीं रख दो खाना। दादी खाना खा ही रही